अस्सलाम वालेकुम यार, उम्मीद करना तो ठीक है। सो मैं भी ठीक, अल्लाह दे फजलो करम नाल ते अज शुरू करे नया मजेदार व्लॉग ते अज भी बार चेक करो बदल बने होए। ठीक है ना भी बार ते सारे जरे चैनल को नवे हुए सब्सक्राइब कर रहे सारे सब्सक्राइब शेयर लाइक वगैरह जरूर कर रहे ते भी बार आज ही ना है ए चेक करो सारा मौसम ए सारा घर है। ठीक है ना भी बार ते हुन मैं एक अबू गया उधर ट्रैक्टर चलन चावन उतो जा तू। ठीक है ना ओ उनकी बैटरी नवी पवे से ही वजह तो ट्रैक्टर चावन गया वदे इडोरे को मेरा भिरा बिलाल खड़े ओ गया वदे ट्रैक्टर चावन उनकी बैटरी नवी पवे से नहीं वजह तो ओ तो ट्रैक्टर जा तो कढन गया ट्रैक्टर चावन गया वदे वजह तो वाला मैं के चलो वीब्रेक को लिखे ने की बैटरी शर्ट है ना ट्रैक्टर चला के नहीं आने से ओ नहीं गया वदे ते इथा देखो ये अब्बू सारा ए फट्टा शट्टा मरदा रह गए उत्ते करदा रह जा तो हाँ ए देखो सारी गुस्तान है। ठीक है ना यार हुन मैं ई जा दे मैं अपा चले सा आप ड्राइविंग करे सा जे अगर मैं ड्राइविंग कर गया ते सब्सक्राइब कर वे। ठीक है ना ओके ड्राइविंग कर गया था हाँ सब्सक्राइब कर ठीक है सब्सक्राइब जरूर करा। ठीक है ना यार ते आज ठकू अपनी ट्रैक्टर चला के दिखाना ना दे रोजाना नहीं वीवर कूरे रोजाना तो खाना चलना था मतलब कि कदे जदा आवे ने को फुल डानिया था कदे जदा आवे ना ऊनी माय वाला चले करना अच्छा और देखो यार ट्रैक्टर अब कडिया ने तो इधर ई रोड ना लाने सी वाला मैं था ड्राइविंग कैमरा कौन जले सी ओ वीवर है कैमरा आप जले सर। ठीक है ना यार ओ बैटरी उनी नवी पवाई से ना ट्रैक्टर मैं कौन अब चुप कर दिमाग में खा। ठीक है ना उनकी बैटरी नवी पवाई से में जा तू उको ओ वाला स्टार्ट करने ताकि बैटरी चार्जिंग थी नहीं जब ड्राइवर लेना उन्हें तो पता हो सी क्या थी हाँ तब मेरे को पता है। ए देखो ए इमे इधर में ट्रैक्टर सही वाला निशा वाला हुए ना सा वाला में बहुत ज्यादा थोड़े बारे चंगे चक्कर देने हैं वाला उनकी बैटरी जरिए ना स्टार्ट थी अब जनरेटर होंगे अपने ट्रैक्टर का और बैटरी दे नाल चार्जिंग थी चार्जर थी ना वधर रहंदा। ठीक है ना यार ते एक फेरी ना बिया छुआ रहा है मलकेंदा ही ओ सिगदा कड़ाई थई फुल स्पीड चू देवना नपना क्लच ही ओ फुल स्पीड जडी ते सामने किकरी देखो त्रुटि छुट्टी खड़ी है इंदे बीच वन बड़ा है ट्रैक्टर ओ समझे शायद ब्रेक न पेदा पिया लेकिन वो ब्रेक नहीं था पी ओ रेस ते ताड़ी देती है ओ भाई थे इंदे बीच ट्रैक्टर लगाए तो दिखे देखो इंदे बीच अन ट्रैक्टर लगाए दिखे त्रुटि छुट्टी खड़ी इधर अबू ट्रैक्टर काट के आ चुके और देखो अबू आ गया ट्रैक्टर काट के यो ट्रैक्टर है मैं चले सान आ गया अबू चेक करो अबू आ गए ये ट्रैक्टर ड्राइव मैं कर सकता हूँ मेरा भी हमारा ड्राइव और देखो मेरा भी अबू दे मैं ड्राइव करता हूँ। बंद हो चुका है ट्रैक्टर सला फला पर गियर काट के गियर फ्री कर क्लच लेना हाँ रेस ते पैर रख हाँ रेस ते पैर रख ना पैर चाहे ना कर और ले साइड करके ला हाँ रेस इतने में दे गेर दवार से निकलो लाग में दे हाँ होन लग गया मार का होन गया माशाल्लाह ए फास्ट ड्राइवरी करना पे पहली दफा बाबा उस्मान ड्राइवर बन गया इंशाल्लाह। ए बदन निकले टिंडे आ बदे पिंडा ए तू सिख से बिलाल तू ड्राइवरी करे से हैं कैसे दी ट्रैक्टर दी ट्रक दी ट्रैक्टर दी
ओए उल्लू दे पट्ठे तो कुछ शौक है ये ड्राइवरी बहुत औखी है हाँ हाँ कार कैसी होती है कार वेलकम वेलकम दुआ कर ला देसी इंशाल्लाह कार दी करी ए बंदे ने सही हूं ड्राइवरी करंदा ए देख लो हाँ डोरा है हाँ बिला ते तू हूं चले से सीख दे हैं तू सीख दे हैं तू सीख ना सीख दे ये आ गए ने बस खड़ा दे बस खड़ा ड्राइव कर गए हूँ सारे अब्बे हुनी जहाँ ते खड़ाउन वे पर चंगे चक्कर लीते मीडो रेस शेस लीती रह गई हाँ ठीक है ना यार ते हुन वेना पे अब घर जो था जहाँ ते खड़ावन ते मैं सारा चला गया मैं ड्राइवर बन गया ए जुनन मलगानी के इसको बुखार है बहुत ओ देखो वेने बनो व्यूअर पर हुन वेंदे पे हैं असा यूनस मलगानी दो इधर चेक करो यूनस मलगानी दे देरा चेक करो सब कुछ व्यू चेक करो हुन तुसे यकीन मानो इधर दरख्त चेक करो इधर बैठ इधर चेक करो इधर बंद दरख्त इधर चेक करो इधर बंद दरख्त इधर चेक करो इधर बंद दरख्त चेक करो ने को हल्दा इतनी तेज हवा है मैं थारे पीछे वीडियो मनो ना मनो मैंने फुल सर्दी थी वी ने भी यार तो यकीन मनो या ना मनो ओ हुन थारी सॉरी यार ओ हुन थारी अपनी मतलब ई दी गाल है दिल दी गाल में बहुत ज्यादा सर्दी भी थी ये तो लाइक सब्सक्राइब घाट दीता करो खुदा दे बंदे और थारे पीछे व्लॉग शिलॉग बनाने इतनी सर्दी दे विच तुसा लाइक सब्सक्राइब ही नहीं वे करंदे पीछे थोड़ा फायदा सादा फायदा मतलब कि केरा लाइक और वीडियो बनावन दा इमे जो तो लाइक सब्सक्राइब प्लीज कर दीता करो यार कितने बंदे ने 29 15 इतने बंदे मतलब कि व्लॉग दे दिन बेटा 29 दे विच 5 6 हर रोज बंदा सब्सक्राइब कर रहे थे कितनी चंगी गाल होनी है मेरे वास्ते इमे जो तो खुदा दे बंदे सब्सक्राइब कर दीता करो तो मेरा वाच टाइम यार क्यों नहीं कंप्लीट करवांदे जल्दी 3 घंटे तो करो यार हाले 23 घंटे नहीं मुझे तुम वाच टाइम मेरे नाल फोकस दो कुछ ज़्यादा देखो वीडियो को शेयर करो दोस्तों ने तो घाट शेयर करने पावे दे भी घाट पाएंगे तो जल्दी मेरे व्लॉग को देगी तो करो ठीक है ना हाँ फिर वीडियो को वायरल शेयर करो कोई बच्चा मरगानी दे रहे आ चुका है इडो पीटर इडो सियाल की था पानी छानी पेंद रहे अंदरों पता नहीं बैठे या कहाँ नहीं बैठे वो अभी मुझे नहीं पता है इधर खिड़की है इधर सामने ट्रैक्टर खड़े ओ माय हूं वो चली रही है आज देखो इधर ए आलू उस्ताद साहब चढ़े ना पाए धुआं ही मुझे तो थोड़ा साफ नहीं दी इधर यूं मलगानी खड़े देखो वो ही धुआं की थी बैठना अंदरों 12 सर्दी तो नहीं पकड़े आज आलू रेडी कर रहे थे आज आलू रेडी मतलब सब लिखे थे सही हाँ दिखे क्यों ना दिखे तुम साथ दिखाओ दिखे जरूर दिखे कोई मसला ही कहानी दे विच अच्छा कोई शेर आने तो कोई पुराने जमाने दे गावणे शावणे हां कोई सुनाओ अच्छा चंगी गाल है वेखे बाग ते विच बुलबुल बोले नाल बुलेंदी लाली वाह चूणिया वाला अर्ज करे तू मंद गिन मीठा वाली खाली शायर अच्छा उम्बी वाला वो के फुल पट्टिया बेटे थे सही है बेटे बड़ा मेट थे वहां ये जाते बेटा मैं अच्छा वहां खेगो यार हे तेरी बिया तो यूनिस वाली आखे सारे आखे थे वे आप या क्या करो कड़े फुल पट्टिया गुलाब हाथे जदा मही ते को ना फेरिठा तदा समदे आजाद वाह क्या ये छे चोरे में यूनिस मलगानी या तू सुने ने बुढ़शे शेर का दिखम है तू सब बेशक कार वसाओ तोड़े मैं को नार लव मैं सीख दी है कार वसाओ कार होने के हमें कार होने अच्छा काफेदा चुप अच्छा चल ओके ओए काफेदा वनी आंखें उकू आहा उकू आंखें कोल दिला के वाह ये बस मेरी महीना दी कल गिया हमें मुखला के वाह कल गिया हमें मुखला के तेजा दर्दा मार खुआर किता वदी टुर दिया कमर निवा के
वाह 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 क्या शेर यू ना वाह वाह तो किती कर वाह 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 तू हुण कोई बही बही कहण ला हुण कैसे भाई बेदर्दां दा कप्तान माई पर बैठ क्यों डेरे लाइनी हां इंज दर्द वडी तेने दुखियां दे जिना साडे दर्द वंडाइनी के मिछड़ा बन के चालू ते नंधाड़ वेला यार दी यारी ते कुड़े रिश्ते बना के वातवी नवियां संगतां चल नंधाड़ वेला अड़ा थोड़ा थोड़े से वाला ये गला तो कर सकते जरी अच्छा सब दिखा दे सब सुना ठीक बीबार हुन जा तू पे है वेले वेंदे ए देखो ए सारा हुन ए जहा दी वापसी ते सारा सारे घर तो रोड वेंदे ते एडो सारे घास सीन वगैरह चेक करो खूबसूरत कमाली सीन इन अगे बीबार यूनुस मगानी शेर सुनंदा रहंदे आज यूनुस मगानी दू त्राय शेर सुनायन ते हिक उबाय बंदे सुनायन ठीक है बीबार ओ बस माजरत चाने ओ थोड़ा मंदे शंदे विच ज्यादा काट देंदे ओ सीन में काट गिंदा रहना क्योंकि व्लॉग फैमिली दे जा रहने मेरा इम जो तो मैं ओ काट गिंदा फैमिली यार जोन भी होए मंदे अच्छे नहीं होंदे इम जो तो ओ मैं जो सीन काट गिंदा ठीक है ना जेरा कोई मतलब कि शेर गाल होवे ओ मैं थकू उंदी सारे पेश कर ना ते बाकी जरा सीन होंदे ना मतलब मंदे वाला ओ मैं कट गिंदा रहना जे अगर कहीं व्लॉग दे विच मंदे वाली सीन आ गया होवे तो मैं माजरत चाहना सॉरी यार मैं गलती के ना कट सकिया उस इवें जो तू माजरत है ठीक है ना वीवर लाइक सब्सक्राइब शेयर ठोक दी भाई ते हुन इथे ही है व्लॉग दा एंड करने क्योंकि हुन शाम थी गई वाला तकरीबन घंटा बावना पौंदे व्लॉग एडिट करना पौंदे वीवर तुस यकीन मनो न मनो यार हुन तुहाडी मर्जी खुदा दी अल्लाह थकू तुस मनो या ना मनो ओ थोड़ी अपनी मर्जी है मैं तो खड़ो सबर करो जा चेक करना ए सामने सारा घर है ठीक है ना सामने इतना नेटवर्क आंदा भी नहीं उका 4G मतलब कि नेटवर्क बहुत कम होंदे ए देखो ए जा है ई जा दे उत्ते मैं बाना है रात दा टाइम तक मैं 7 बजे ई जा दे तो ना मैं बाना ई जा दे तो ई में बैठा रहना ते बस मोबाइल नेटवर्क होंदा कानी ई जा दे देखो मोबाइल घा पाए तो ताकि रगड़ा वगैरह कैमरे को ना में ते घा दे तो मोबाइल को मैं देना रख ठीक है ना वीवर ताकि ओ रगड़ा वगैरह ना में मैं इथे ही इंतजार करना बैठा ना वीडियो अपलोडिंग करने वास्ते इतनी मैं मेहनत करना थारे पीछे तो सवाती यार सपोर्ट ना करो ता ए थारी बड़ी गलती है मैं उठा रात 7 बजे तक गूंजा दे बैठना सर्दी दे विच ठीक है ना इवें तो सब्सक्राइब लाइक कर ही करो यार थोड़ा शुक्रिया हो सी ठीक है ना भैया ते इन जाते मैं व्लॉग दा एंड करने बड़ा मिलूं नवी वीडियो नाल तब तक के लिए खुदा हाफिज।